हाय करो, कन्हा हाय करो, हाय। तो आज यहाँ दतिया का मौसम बहुत अच्छा है। सुबह के टाइम में बारिश, तो अभी थोड़ी सी बारिश कम हुई है, तो हम लोग निकले हैं थोड़ा सा बाहर, थोड़ा नहीं पूरा ही बाहर निकले हैं। अच्छा। तो पहले हम लोग चल रहे हैं मंदिर, भोलेनाथ के बाहर से दर्शन करके। ये हम लोग यहाँ PWD मंदिर बोला जाता है। देखिए दिखाते हैं, देखिए ये है हमारे भोलेनाथ। हर हर महादेव। करो करो गाना कर दो, हर हर महादेव। एक वो माथा टेक रहा था, मोबाइल लेके नहीं कोई भी मोबाइल लेके नहीं, माथा टेको खाना, माथा टेको। यार लग जाएगी। ये सीताराम सीताराम। चलो ना सामने से, क्या है? चलो सामने से, चलो ना। ठीक है, समझ गया। बहुत अच्छा लग रहा है क्या यहाँ पे? यहीं पे रुकना है क्या तुम्हें? क्यों खाना बहुत अच्छा लग रहा है खाना। चलो पानी दे देगा।